अगर झुक गई है आपकी लाठी तो उठा देंगे डॉक्टर राठी। नमस्कार, राठी से क्लिनिक पे आपका स्वागत है। हाउ कैन आई हेल्प यू? हाय, आई एम रोहित। आप मुझे बता सकते हैं प्रॉब्लम क्या है? वही जो मर्दों को होती है। शीघ्र पतन। क्या बात करता है यार? अरे नहीं नहीं, कैसी बातें कर रहे हो? तो फिर छोटा है या टिक नहीं पाते? देखिए, प्रॉब्लम मेरी वाइफ को है, मुझे नहीं। हम जब भी सेक्स करते हैं तो फच की आवाज आती है। I got broads in Atlanta, just to lean the family. Pretty clothes and stunts, hitting the licks.